देख सकते हैं आप लोग कितने अच्छी कलर रही है। गुड इवनिंग, अभी के शाम के बज रहे हैं 6। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हमारा न्यू ब्लॉग अब आने ही वाला है। पहला ब्लॉग में तो आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया, उतना का तो उम्मीद भी नहीं था जितना प्यार आप लोगों ने दे रहे हैं और दे चुके हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अभी शाम के 6 बजे जो कि एक मैरिज पार्टी में जाना है, सभी कोई जाएंगे, मैं, नौशाद, सोहेब, बिट्टू। तो आप लोग ब्लॉग में बने रहिए, दिखाते हैं कहाँ जाना है इतनी ठंड में। फिर से आज पार्टी करने हैं। जैसा कि पहले भी ब्लॉग में देख ही चुके हैं, कई बार शाम में पार्टी में जाते हैं हम लोग सब। देख सकते हैं हमारे साथ कौन है ये। हाय फ्रेंड्स, पांडे जी। सब्सक्राइब कर देना चैनल को। देख सकते हैं ये हमारा छोटा सा कमरा जिसमें मैं ब्लॉग एडिट करता हूँ। ये कंप्यूटर, ये चेयर में बैठ कर बस आप लोग का दुआ बने रहे इसी तरह। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। चलिए चलते हैं, दिखाते हैं आप लोगों को। ये देखिए भाईजान यहाँ पे गेट लगाते हैं, देख सकते हैं घर लोग करके जाते हुए। सब कोई तो हमको छोड़कर चले गए हैं फिलहाल मेरे बच्चा करने के लिए। तो बस लॉकिंग हो रही है घर की, मैं भी निकलूँगा अभी। पापा और मम्मी लोग तो चले गए 4 व्हीलर से, मेरे को इतनी ठंडी में जाने होगी 2 व्हीलर से। क्या बहुत मसला है उनके साथ। देखिए एक ये है, इसको भी रहने देते हैं, इसको भी रहने देते हैं। आज ये ब्लैक कलर का आपको थोड़ा सा लुक दिखा देता हूँ। इसके दिन भी, इसके साथ भी एक दिन ब्लॉग आएगा, राजा भी एक चैनल। वेट करिए, आप लोगों को दिखाऊंगा इसका भी ब्लॉग। देख सकते हैं सब लाइट उट तो ऑन है। चेक करना पड़ता है, बहुत ही देखना पड़ता है ना। तो अगर चमगादड़ था, चमगादड़ कोई बात नहीं। चमगादड़ अभी उड़ के आएगी, हमको लगा डर गई हम। बस आप लोग इसी तरह सपोर्ट करते रहें, जैसा कि इससे पहले वाला वीडियो में आप लोगों ने किया है। काफ़ी बढ़िया रिस्पांस मिला आप लोगों की तरफ से। मुझे भी वीडियो बनाने में बहुत अच्छा लग रही है ऐसा रिस्पांस देखकर। देख सकते हैं ये बाइक से जाना होगा क्योंकि इसमें डिक्की है ना। वो वाइट का चेहरा है जो वहाँ, वो वाइट लाइट है, वो लाइट है। हमको लगा कोई भूत तो नहीं। देख सकते हैं काफ़ी रात है, हेलमेट पहनते हुए। अंधेरा काफ़ी जल्दी हो जाता, लेकिन पांडे जी हेलमेट देते हुए। ये देखिए कैसा लग रहा है हेलमेट में, गाइस बताना कमेंट करके। ओपी इन द ठीक चैट। है, मिलता हूँ पार्टी में जाके। बिट्टू लोग भी आएगा थोड़ा लेट से, मेरे को पहले जाना होगा कि वो साथ में आएंगे और सोहेब भी आएंगे हो सके पीछे से। मेरे को जाना होगा, वहाँ कुछ काम है। पापा फ़ोन किए, जल्दी बुला रहे हैं। ठीक है गाइस, तब तक के लिए बाय। फ्रेंड्स हम लोग शादी में पहुंच चुके हैं, काफ़ी पहले पहुंचे हैं। अभी हमारा फ्रेंड लोग को तो आना बाकी है। आप तो जानते हैं हमारे फ्रेंड लोग को, नौशाद बाबू और बिट्टू बाबू जो कि आएंगे, उससे बात हुई है अभी। बस कुछ ही देर में वो पहुंचने वाले हैं। देखिए ब्लॉग में बने रहिए।
फ्रेंड्स आपको मैं एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए राजू भैया क्या करते हुए पाउडर लगा रहे थे। हाँ पॉज हो गया है, टेंशन नहीं है। पॉज कर दिए। ये देखिए फ्रेंड्स क्या कर रहे हैं राजू भैया, यूट्यूब के स्टार। ये है इनकी खूबसूरती का राज। देखिए फ्रेंड्स कितना खतरनाक तरीके से फोटो लगा, कोई फायदा ही नहीं होता है। क्या गलत बोले, लेकिन लगा रहे हैं पूरा, फिर भी कोई फायदा नहीं। आज रोल होगा जानते हैं आप लोग पूरा शादी में, सब इन्हीं को देखेंगे सिर्फ। देख सकते हैं कैसे लग रहा है। और फोटो लगाऊं फिर लगाते हैं। देखिए घर घर में पूरा खत्म कर दिया। देखिए देख सकते हैं आप लोग, फिर भी बड़ा नहीं रहा, क्या किस्मत है। चलिए देख रहे फ्रेंड्स कितना खतरनाक कोशिश करनी चाहिए, कभी हार नहीं माननी चाहिए। हो जाएगा 2-3 नंबर आ जाएगा। मैंने सोच लिया जब तक मैं गोरा ना हूँ तब तक इसको खत्म कर ही देना। हाँ नंबर आने वाला फिर सकता है मेरे पास। ठीक है पॉज हो गया। देख सकते हैं गाइस हम लोग जैसा कि पहुंच चुके हैं शादी में। पांडे भी आ चुके हैं, एहतसाम भाई भी आ चुके हैं। तो हम लोग जा रहे हैं आगे थोड़ा। देख सकते हैं हम लोग देखते हुए जा रहे हैं। पांडे भी पहुंचते हुए। काफी ठंड है यहाँ, आपकी तरफ कितनी ठंड है कमेंट में लिखे। देख सकते हैं हम लोग पहुंच चुके हैं फिलहाल। अभी तो हमारा मेन फ्रेंड लोग आना बाकी है, मिलवाएंगे, वो लोग भी आता ही होगा। भाईजान आएंगे। देख सकते हैं आप लोग जैसा कि ये पीछे का लुक है। देख सकते हैं आप लोग काफी बढ़िया डेकोरेशन है। चलिए दिखाता हूँ आप लोगों को। फ्लैट खरीद लेगा मतलब देख सकते हैं तू कॉपी डिट्टो बनाने का सोच रहे हैं, इसी को काफी शानदार घर है ये, इसी को खरीद लेंगे। आप लोग देख सकते हैं नौशाद और बिट्टू भी आते हुए। अभी वो कॉल किया, हमको बुला रहा है आगे की ओर। उसको रास्ता तो देखा हमने, चलिए देखते हैं कहाँ तक वो पहुँचा है। मिलवाता हूँ आप लोगों से, बने रहिए हमारे ब्लॉग में। नौशाद और बिट्टू आते हुए हमारे बीच बाइक से काफ़ी दूर से। हेलो गाइस, देख सकते हैं आगे कैसा लगा आने में। बहुत ठंडा है, कहीं दिक्कत नहीं ना हुआ भाई? बहुत ठंडा है। देख सकते हैं इसका तबीयत भी खराब है। बिट्टू भाई क्या कहना चाहोगे? ठंडी है फिर भी फ्रेंड, फिर भी बिट्टू भाई रिसेप्शन है तो आना पड़ेगा। चलिए ठीक है, चलते हैं आगे। मिलवाता हूँ आप लोगों को। लेकर आओ बाइक, लेकर आओ नहीं यार। देख सकते हैं आप लोग कितनी अच्छी कलर है ये। ठीक है गाइस, जब फिनाले घर पहुंचने वाला हूं, तो आप लोग नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। ऐसा ही वीडियो आती रहेगी, प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करें। और क्या, ठीक है, तब तक के लिए बाय, अच्छे से रहें।